लोग फीडिंग कर रहे थे। देखो वहाँ दाना रखा हुआ है, वहाँ से लाते हैं। तो उनकी मम्मी दिखा रही है, अभी लेके आएंगे और यहाँ से लोग यहाँ फीड कर रहे हैं। ये देखो यहाँ बैठी है। इसे ला ला के इसको फीड कर रहे हैं, यहाँ पे खाना खिला रहे। ये आई, अब ये इसको यहाँ खिलाएगी। ये देखो ऐसा नहीं, खाना खिला रहे हैं। छोटा छोटा दाना ला के खिला रहे हैं। अभी कीड़ा भी लेके आई थी कोई एक छोटा छोटा। बराबर खिलाते हैं, 4 बार इसको 4 बार उसको, बराबर वो लोग दाना खिलाते हैं।